यकीन नहीं होता ना कि मैं सीटी बजाता हूँ मछलियाँ नहीं आती हैं। आओ मैं तुम्हें दिखाऊं। इसमें आईएमसी प्लस पंगास दोनों है। और देखो इसलिए ये पानी थोड़ा ग्रीन हो गया है। अब देखो मछली कोई नहीं है, अभी सीटी बजाऊंगा फिर देखना मज़ा। ये देखो आना शुरू, ये देखो आ गई। है मज़ा। सब बच्चा भी पड़ा आईएमसी का, करीब होगा 25 क्यों 32 से 34 हज़ार है। कहने को अभी दाना नहीं आया है, दाना अभी बहुत दूर है। अपनी प्रेजेंटेशन लगा गई कि हाँ भाई हम प्रेजेंट हैं, ठीक है। देखो अब दाना आ रहा है, वो भाई लोग दाना लेके आ रहे हैं। और ये मेरी सीटी आवाज़ सुन के देखो, दाना भी रही हो या पल्लंगी गिर रही हो। इतना थोड़ा पानी भारी है वो, हवा चल गई है ना, पल्लंगी डाली हो। हाँ इतना ही, मतलब आप खड़े हो, यहीं यहीं खिला दो।